अस्सलाम वालेकुम जी। पहलियां दो वीडियो आ गई हैं तो ये अपनी तीसरी वीडियो है इस चैनल ते इस बार असीं बिल्कुल ही बंद नाल खड़े हैं। उस बंद नाल जिस ते क्या जांदा सी भाई इत्थों बंद तोड़ा जाएगा दरिया सतलुज दा, पर जी कोई खबर नहीं है। कल दियां अफवाहां चल रही हैं बंद टुट गया या तोड़न, पर यह है भाई बरूद नस्ब कर दिता गया। तो पानी की सतह भी शाम टाइम दरिया सतलुज बहुत ज़्यादा हो गई सी। 1,38,000 चल रही सी। गंडा सिंह के मुकाम ते 4 लाख क्यूसक नु क्रॉस करने वाली सी, पर खुशखबरी ये है कि पानी की सतह मजीद कम हो गई है। जिले भी कम पावन लगा, गेज भी 23.5 फुट ते हो गई है, अद्धा फुट गेज घट गई है। बाकी तमाम दोस्त दुआ करो कि अल्लाह ताला खैर करे। अल्लाह हाफिज़।